ये ब्लूटूथ रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ, तो हमारे वीडियो के साथ बने रहें। तो ये ब्लूटूथ में हुआ ये प्रॉब्लम है। यहाँ से ऑन करते हैं, देखिए यहाँ पे लाइट जल रहा है, ये ऑन हो गया है। ये जो है ये बजता है और ये जो है एक ये नहीं बजता है। तो इसमें सबसे पहले हम कैसे रिपेयर करेंगे, तो इसको खोल लेते हैं, यहाँ से खोलते हैं सबसे पहले। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। तो ये सबसे पहले हम यहाँ से खोलते हैं, यहाँ से खोलना होगा, इस तरह से आराम आराम से खोलना होगा ताकि ये टूटे नहीं। इसको खोल रहे हैं, तो ये देखिए खुल गया। खोलने के बाद मल्टीमीटर एक ले लिए। मल्टीमीटर लेने के बाद यहाँ पे जो किट लगा हुआ है यहाँ पे चेक करना होगा, ये किट में यहाँ तक हमारा सप्लाई आ रहा है कि नहीं। तो हम यहाँ पे ये किट में चेक कर रहे हैं, देख लीजिए मल्टीमीटर यहाँ तक हमारा सप्लाई आ रहा है, देख लीजिए मल्टीमीटर बता रहा है यहाँ तक क्लियर है। तो ये जो है इसको सोल्डिंग उखाड़ते हैं, उखाड़ने के बाद इसको जो है अलग करते हैं सबसे पहले। तो ये किट का सोल्डिंग जो है देखिए उखड़ गया है, खुल गया है ये सोल्डिंग। और सोल्डिंग खोलने के बाद हम यहाँ से इसको निकालना होगा, ये वायर को। यहाँ तक जो है हमारा लाइट देख लीजिए, यहाँ तक हमारा लाइट आ रहा है ये किट तक। किट से आगे ये जो वायर है, ये जो वायर है, ये दोनों आगे लाइट जा रहा है कि नहीं जा रहा है हमको पता नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको खोलना होगा, इसको खोल करके चेक कर लेते हैं कि स्पीकर ठीक है या कहीं बीच से वायर जो है कटा हुआ है। तो चलिए इसको खोल के चेक करते हैं। अब यहाँ से इसको खोलना होगा। तो इसको खोलने के लिए एक पत्थर लेना होगा इस तरह का, या लोहा ले सकते हैं। लोहा रख करके पिलास से हल्का हल्का इसको चारों तरफ घुमा घुमा के इस तरह से करते जाना है और ये खुल करके बाहर निकल जाएगा। ठोकना है इसको धीरे धीरे ताकि ये टूटे नहीं। और ये देखिए खुल के बाहर निकल गया है। यहाँ से एक वायर टूटा हुआ है। चलिए मल्टीमीटर लेकर के स्पीकर को हम चेक कर रहे हैं। आप लोग को दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि ये बहुत छोटा सामान है। एक यहाँ रखना होगा। तो ये देखिए मल्टीमीटर जो है बता रहा है, यानी स्पीकर यहाँ ठीक है। और ये वायर जो छोटा हुआ इसको सोल्डिंग करके देखते हैं, उसके बाद हमारा स्पीकर बजेगा कि वायर। स्पीकर तो ठीक है, वायर एक छोटा हुआ है, वायर को सोल्डिंग करके देख लेते हैं क्या होता है। यहाँ पे सोल्डिंग कर रहे हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगा लेते हैं, क्योंकि ये छोटा छोटा है, दिखता होगा कि नहीं दिख रहा होगा आप लोग को। ये सोल्डिंग हो गया। अब यहाँ से वायर को जो है, यहाँ से वायर को हम चेक कर लेते हैं मीटर से, वही वजह था या कोई दूसरा वजह है। यहाँ से मीटर से चेक कर रहे हैं। एक ये वायर था और एक ये वायर है, बता रहा है, देख लीजिए मल्टीमीटर हमारा बता रहा है। अब ये पूरा तरह से हम यहाँ पे ये जो किट से खोले थे, हम किट पे सोल्डिंग कर देते हैं और ये बिल्कुल ओके है। चलिए यहाँ पे पहले हम सोल्डिंग कर लेते हैं। और दूसरा वायर भी कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत महीन काम है। ये कंप्लीट हो गया। बस इसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम था। आप में भी बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है, तो कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। अगले जय हिंद जय भारत।